सभी दोस्तों को प्रणाम। योगी चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए एक और वीडियो लेकर आए हैं जो इसमें औषधि की एक सार्वत्रिक गुण को बताया गया है जो लगभग हम सभी प्रयोग करते हैं इसका, लेकिन हम लोग औषधि रूप में प्रयोग नहीं करते हैं। वो हम डोज के अनुसार बहुत अधिक खा लेते हैं, जिसके कारण वो हमें विपरीत नुकसान करता है, यानी उसका जहाँ लाभ होना चाहिए वहाँ हानि होने लगता है। तो इसका प्रयोग इस प्रकार से करें। देखिए, ये है छोहारा। सभी लगभग जानते हैं, इसे सभी परिचित हैं। देखिए, ये कैल्शियम की कमी को पूरा करता है। बहुत अधिक कैल्शियम पाया जाता है इसमें। लेकिन इसका प्रयोग किस प्रकार करना है? 2 से 4 छुहारे लीजिए रात्रि के टाइम, उसे धुल करके उसे चबा चबा कर खाइए। फिर 1 गिलास गर्म दूध के साथ गर्म दूध पी लीजिए। गर्म दूध में चीनी का प्रयोग कभी ना करें, उसके कारण आपके स्पर्म काउंट को बहुत ज़्यादा हानि पहुंचता है पुरुषों में। इसीलिए दूध के साथ चीनी का प्रयोग कभी ना करें। दूध में ऐसे ही लैक्टोज शर्करा पाया जाता है, ठीक है। इसका प्रयोग और कैसीन प्रोटीन होता है। तो ये हमारे दांतों को मजबूत करता है और हड्डियों को भी मजबूत करता है, जिसके कारण हमें कोई परेशानी नहीं होती है दांतों संबंधित। देखिए, इनेमेल को मजबूत करता है। दांतों के ऊपर जो इनेमेल की परत होती है, जिसके कारण हमारा दांत चमकता है। और दांत कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, इसलिए इसको कैल्शियम की भी ज़रूरत चाहिए ताकि ये मजबूती बनाए रखे और हमारे मसूड़ों में सेफ रहे। इसलिए और छुहारा, देखिए, यदि बहुत अधिक आपको खांसी आ रही है तो 4 छुहारे लीजिए, उसको पका करके और चबा चबा कर खा लीजिए। अगर काले वाले छुहारे हो, जिसे अ, आम भाषा में खजूर भी कहा जाता है, लेकिन वो खजूर होता नहीं है, काला वाला छोरा होता है। उस छोरे को आप पका लीजिए और पकाने के बाद चबा चबा कर खाइए। खाने के पश्चात पानी ना पिएं, कम से कम 15-20 मिनट बाद ही पानी का सेवन करें, जिसके कारण आपकी खांसी जल्द ही सही हो जाएगी। 2-4 दिन के प्रयोग से ही आपकी खांसी नम पड़ जाएगी, यानी पहले से कम हो जाएगी। और 1 हफ्ते के प्रयोग से आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएंगे, यानी खांसी से आप छुटकारा पा लेंगे। तो देखिए, ये औषधि हम सभी के समक्ष रहती है, परंतु हम जान नहीं पाते हैं कि किस प्रकार प्रयोग करना है और किस किस बीमारियों में ये लाभ करेगा। तो आप इसका सेवन कीजिए, लाभ उठाइए। यदि चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें और